सब गाइस आप देख रहे हैं पार्ट महाजन और आज की इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं लावा। तो आपको नीचे भी आपको ये वीडियो देखनी पड़ेगी सारी कि मैंने कैसे किया। फर्स्ट इंग्रेडिएंट्स मीठा सोडा, इनो, कप और बाउल एंड सम वाटर। सो फर्स्ट मैंने कटोरी में मीठा सोडा डाला, थोड़ा सा, a little bit like this, and then I pour some Eno and pour Eno and a lot of sweet soda, not a little bit. Now see, I can do my camera. This is my water. See how it is so stressful. And almost this. Okay. क्या हुआ? थोड़ा थोड़ा भाप भी आ रही है और फिर आप देखना ऐसे ही आपका लावा बनेगा। पर इसको बच्चों से दूर रखना वरना वो पी लेंगे। और फिर मीठा सोडा बहुत डर्टी होता है, पेट में जाएगा तो फिर पियो। और ये देखिए मैं इसमें डाल रहा हूँ और फिर भी यही एसिड बन रहा है। और ख़त्म। तो आप कैसी लगी हमारी ये वीडियो, ये लावा के बारे में? ग्रीन वर्ल्ड कैन सोच सकते हैं, ये लावा लग रहा है। तो जब आप स्मेल करोगे ना, परफ्यूम लगेगा, परफ्यूम। तो आप इसको पीना मत, और ये कहीं पेरेंट्स के साथ करना क्योंकि बच्चे नहीं कर सकते।